खांसी के लिए इसके चूर्ण की 2 से 3 ग्राम मात्रा को गर्म पानी या गर्म दूध के साथ दिन में 2 या 3 बार लेने से जुखाम, सिर दर्द, मस्तिष्क की पीड़ा, कृमि में लाभ होती है। 5 ग्राम अजवाइन को 250 ग्राम पानी में पकाएं। आधे शेष रहने पर छानकर नमक मिलाकर रात्रि में सोते समय पी लें। सिर के जुएं के लिए 10 ग्राम अजवाइन चूर्ण को 5 ग्राम फिटकरी मिलाकर दही या छाछ में मिलाकर बालों में मिलाने से लीक